अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, और कैसे हैं आप सब। आई होप आप सब खैरियत से होंगे। ये है मेरा तुलसी का प्लांट। आप इसको देखकर समझ ही गए होंगे कि मैं आपके साथ क्या शेयर करने वाली हूँ। सही समझे आप, मैं आपके साथ तुलसी का काढ़ा शेयर करने वाली हूँ। तुलसी के बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट्स हैं। इसमें से कुछ फ़ायदे मैं आपको बताऊँगी। तुलसी के पत्तों को खाली पेट खाने से इम्यूनिटी सिस्टम मज़बूत रहता है और आपका ब्लड शुगर भी कंट्रोल रहता है। मैं आगे भी आपको इसके बारे में बताऊंगी, तो वीडियो स्किप ना करें, पूरा देखें। हमने कुछ तुलसी के पत्ते तोड़ लिए हैं। चलिए तो काढ़ा बनाना शुरू करते हैं। देख लेते हैं इसमें और क्या क्या डलेगा। हमने 6 तुलसी के पत्ते लिए हैं, एक दालचीनी का टुकड़ा लिया है और जायफल लिया है थोड़ा, और हाफ़ टी स्पून काली मिर्च लिए, 3 लौंगे लिए और एक बाई लीफ लिया है, तेज़पत्ता और थोड़ी सी हल्दी ली है और 1 गिलास पानी लिया है। ये काढ़े के बहुत ही फ़ायदे हैं। ये वायरल हो रहा है जो सबको, सर्दी ज़ुकाम बुखार, इसमें बहुत ही फ़ायदा करता है ये काढ़ा। चलिए तो बिना देर की ये रेसिपी स्टार्ट करते हैं। हम पानी डाल देंगे पहले। अब हम इसमें हल्दी डाल देंगे। ये मैंने घर की पीसी हुई हल्दी ली है। आप घर की हल्दी इस्तेमाल करेंगे तो ये बहुत फ़ायदा करेगा, और नहीं तो आप बाज़ार के पैकेट वाले भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसमें तुलसी के पत्ते डाल देंगे, और तुलसी के पत्ते आप वॉश करके डालें। और अब तेज पत्ता भी डाल देंगे इसमें। अब ये मसाले भी डाल देते हैं, दालचीनी, लौंग और काली मिर्च और जायफल, इसको भी डाल देते हैं। आप चाहें तो इसको कूट कर भी डाल सकते हैं, मैंने इसको साबुत ही डाला है। और इसको जब तक पकाएं तब तक कि इसका पानी आधा ना हो जाए। हमने 1 गिलास रखा है, ये आधा गिलास हो जाएगा तो हमारा तैयार हो जाएगा काढ़ा। मैंने ये काढ़ा पीकर आजमाया है, इसके बहुत ही अच्छे रिज़ल्ट है, इसलिए मैंने आपके साथ ये रेसिपी शेयर की। आप ये अपने बच्चों को भी दे सकती हैं। इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, बस क्वांटिटी कम कर दें, आप बच्चों को दें जब। दवाई से बेहतर है ये चीज़, मैंने खुद ट्राई की है, ये अपने बच्चों को भी दी है। आपको इसको सोते टाइम देना है, फिर उसके बाद आपको कुछ खाना पीना नहीं है। तुलसी की चाय में एंटीसेप्टिक और एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती है, और तुलसी के तो क्या कहने, इसमें ख़ास तौर से विटामिन सी, कैल्शियम, जिंक, आयरन और प्योरफिन पाया जाता है, और इसमें एंटीबैक्टीरियल गुण भी पाए जाते हैं। तो देखिए, तुलसी के बेनिफिट्स बताते बताते हमारा काढ़ा भी तैयार हो चुका है। अब हम इसको छान लेते हैं। देखिए, हमारा काढ़ा बनकर इतना बचा है। हमने फुल गिलास पानी लिया था, हाफ़ हो गया है। इसको 2 लोगों के लिए है ये। सो फ्रेंड्स, आपको मेरी ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो कैसी लगी, आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों के साथ शेयर करें। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। दुआओं में याद रखिएगा।